Hello and welcome to VLearn. This is Virtual Learning Network. This is session number 18, Caste Structure and Religious Pattern of Society in India. Topics to be covered are definition of caste structure, Varna and caste, features of caste system, dimension of religion, variation, caste structure and kinship, caste structure and occupation, caste structure and power. देखिए, एज वी नो इंडिया में डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के पीपल रहते हैं, उसमें एक पर्टिकुलर रिलीजन के अंदर भी बहुत सारे कास्टिज्म होती हैं. उन कास्टिज्म को किस टाइप से डिवाइड किया है, समटाइम दे आर डिवाइडेड अकॉर्डिंग टू देयर वर्क, समटाइम उन लोगों ने उनको डिवाइड कर दिया, जैसा वो काम करते हैं वैसा उसकी कास्टिज्म के अकॉर्डिंग उनको डिविजन कर दिया गया, अलग अलग वर्क के अकॉर्डिंग अलग अलग कास्टिज्म बना दिया गया समटाइम, और उनके अकॉर्डिंग उनको पावर दी गई. और similar we are going to study in this particular session. So move to this particular session. Here is slide number 1, definition of caste structure. Caste structure ki definition kya hai? So caste is a system of social stratification which lies at very root of social structure at the most social group in India. By social structure we mean that persistent pattern of social interaction existing within and among social groups. These pattern of interaction are guided by nominative system of society. So जो एक कास्टिज्म बनाया जाता है, so nominative system जो है उसके according एक कास्ट बनाया गया. So caste structure is thus a pattern. जो caste structure है वो एक pattern है of social behavior in a group and individual are guided by a prescribed set of norms, value and sanctions. The groups of individual occupy specific statuses within and in relationship of another groups. In this system, individuals are born into a certain caste and thereby acquire the role and status associated with that caste identity. So, socialists have defined caste or jati as a hereditary endogamous group which is usually localized. It has a traditional associated with an occupation and a particular position in the local hierarchy of caste. As we have already discussed, जो एक casteism है, sometime occupation के relate से भी बनाया गया है, जो जैसा काम करता है उसको वैसी ही power है, and so उनके according ही उनको basically work दिया गया, उनके according ही उनकी जाति बनाई गई. so हर किसी का localized जो हम लोग group बनाते हैं, that is basically जाति. so religion relations between caste are governed among another thing by the concept of population and purity, and generally maximum compensatory and interdying occurs within the caste. Now varna and caste, what is varna and what are caste? So the caste system is interlinked with varna. जो caste system है वो varna से बहुत ज़्यादा linked है. As we know कि हमारे पास तीन type के वर्ण बनाए गए, चार type के वर्ण बनाए गए हैं, वैश्यक, ब्राह्मण, शूद्र, करिस्त्रा, जो हर किसी के अपने आप काम है. ब्राह्मण अपना काम करता है, शूद्र लोग अपने काम करते हैं. So the first three caste are twice born and Devija, since the men from these caste are entity to don and scared thread at the Vedic rite of Upanya, which is Shusra, are not allowed to perform. The term Varna literally means colors. It was originally used to refer to distinction between Arya and Dasa in ancient India. देखिए, पहले क्या होता था, जो वर्णा है ओरिजिनली
हमारा पुराने टाइम से ही चलता आ रहा है, जो हमें डिस्टिंग्विश करता था कौन सा आर्य लोग हैं और कौन से दास लोग हैं. सो अकॉर्डिंग टू रिन वेदा इट वॉज नॉट अप्लाइड टू एनी क्लासेज विच एज ब्राह्मण क्षत्रिय एंड जो उनके साथ वो अप्लाई नहीं होता है. सो जो शूद्राज हैं उनके साथ ही अप्लाई होता था. सो अकॉर्डिंग टू वर्णा स्कीमा देयर आर ओनली फोर कैटेगरीज. वर्णा के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारे पास चार ही कैटेगरीज ही क्षत्रिय है, वर्ण ब्राह्मण और वेश्या एंड शूद्राज. सो दिस स्कीमा एक्सक्लूड द अनटचेबल and its number of saints throughout India. But this is not true in reality, since even during the Vedic period, occupational group existed which were not subsumed by Varna, although one cannot be sure whether these group can be called caste or not. So here is आगे ब्राह्मण के भी पार्ट कर दिए गए, क्षत्रिय के भी, वैश्यस के भी एंड शूद्रास के भी. So, the main features of caste system are hierarchy, endogamy, association with a hereditary occupation, restriction on food and social intercourses, distinguish in custom, dress and speech. Basically, as we have already discussed, इनके काम में, खाने पीने, कपड़े में, पहनने में, सब में difference होता था. So हिंदू सोसाइटी इज डिवाइडेड इंटू सेगमेंटल डिवीजन ऑफ कास्ट. जो हिंदू सोसाइटी है वो सेगमेंटल डिवीजन के ऊपर बिलीव करती है. कास्ट इज एन एस्क्राइब्ड स्टेटस सिंस कास्ट मेंबरशिप इज एक्वायर्ड बाय बर्थ. कास्ट की जो मेंबरशिप होती है वो बर्थ के साथ ही मिल जाती है. द हेरिडिटरी कास्ट ग्रुप अरेंज इंटू सोशल रिचुअल हायरार्की, जो है सोशल और रिचुअल हायरार्की के अकॉर्डिंग डिफाइन किए गए हैं. सो एंडोगैमी और मैरिज विद इन वंस ओन कास्ट और सब कास्ट ग्रुप इज एन असेंशियल फीचर ऑफ कास्ट सिस्टम. इज सो आजकल भी हमारे जो कास्ट सिस्टम होता है उसके अंदर इंटरकास्ट अलाउड नहीं होता है. ऐसा ही हमारे पास हमारे वैदिक पीरियड में भी था. इंटरकास्ट आर नॉट अलाउड एट दैट टाइम ऑल्सो. सो पीपल जनरली मैरिड विद इन इट्स ओन कास्ट ग्रुप. पीपल जो है अपने अपने कास्ट ग्रुप के अंदर ही मैरिज करते हैं. द चैम्बर कास्ट ऑफ नॉर्थ इंडिया वर कंसीडर अनटचेबल सिंस देयर ऑक्यूपेशन इन्वॉल्व यूज ऑफ लेदर. जो हमारे पास चमार होते हैं, चमार कास्ट को हमारे नॉर्थ इंडिया के अंदर अनटचेबल कंसीडर किया जाता था, बिकॉज वो लेदर से डील करते थे. लेदर जो हमारे पास जानवरों की खाल से मिलता था. सो ईच कास्ट हैड इट्स ओन कास्ट काउंसिल. हर किसी कास्ट की अपनी पंचायत होती है और काउंसिल होते हैं. हर किसी के अपने रूल्स होते हैं. सो कास्ट स्ट्रक्चर एंड किनशिप. अब कास्ट का स्ट्रक्चर कैसा है, उसकी किनशिप कैसी है. सो कास्ट स्ट्रक्चर इज इमिटेंटली रिलेटेड टू किनशिप सिस्टम. जो कास्ट सिस्टम है वो हमारे किनशिप सिस्टम से रिलेटेड होता है. सिस्टम अमंग द हिंदू इन इंडिया द सोल रीजन फॉर दिस रिलेशनशिप लाइज इन द एंडोगेमस नेचर ऑफ कास्ट सिस्टम. कास्ट इज बेसिकली अ क्लोज सिस्टम ऑफ सर्टिफिकेशन सिंस मेंबर आर रिक्रूटेड ऑन द क्राइटेरिया ऑफ एस्क्राइब्ड स्टेटस. Any movement in the structure occurs in the social mobility of the caste group in the local hierarchy of a society, which is only a shifting of its positioning from one level to another. So kingship is a method of or a system by which individual as a member of a society relate themselves with another individual of that society. सो किनशिप क्या है, बेसिकली एक मेथड है जिससे एक पर्सन सोसाइटी का अपने आप को रिलेट करता है दूसरे पर्सन के साथ. सो ये हमारे पास बेसिकली देयर आर टू टाइप्स ऑफ किनशिप बॉन्ड्स. दो टाइप के बॉन्ड हो सकते हैं. लाइक एक तो हमारे जब पैदा होते हैं तभी होता है, मदर डॉटर का, डॉटर मदर का. वन इज कॉनजुगल एंड अनदर इज एफिनल. कॉनजुगल कौन सा, कॉनजुगल कौन सा होगा, जैसे मदर डॉटर का होता है. एंड अनदर इज हमारे पास किंगशिप ऑफ इंडिया इज लार्जली एन एनालिसिस ऑफ अनदर इंटरनल स्ट्रक्चर. सब कास्ट इज लार्जेस्ट सेगमेंट. जो हमारे पास कास्ट के अंदर सब कास्ट भी होती है.
So now move to our next slide. The clans, lineages and kutums are a part of internal structure of caste, at the same time being part of kinship organization. These groups all the time increasing and branching off with time. The organization of family into the northern religion is mainly patriarchal and patrilocal. So the most of the caste in north, such as Jat and agriculture caste of south, Punjab, Delhi, Haryana and four kings rules of marriage is followed. According to the rule, a man cannot marry in the king to which his father belongs. देखिए कैन क्या है कि आपकी पर्टिकुलर जाति, जो एक पर्सन है वो अपने फादर की जाति में शादी नहीं कर सकता, टू विच हिज मदर बिलोंग, जिसमें आप उसकी मदर बिलोंग करते हैं उसमें से भी शादी नहीं कर सकता, टू विच हिज फादर्स मदर बिलोंग, जिस जाति से उसकी फादर की मदर बिलोंग करती है उसमें भी शादी नहीं हो सकती, टू विच हिज मदर्स मदर्स बिलोंग, और जिस शादी जहाँ पे उसकी नानी की जो कास्ट है उससे भी शादी नहीं हो सकती. सो कास्ट स्ट्रक्चर एंड किनशिप इन नॉर्थन रिलीजन, देयरफॉर मैरिज विद कजन्स रिमूव्ड इवन बाय 2 and 3 degrees इज व्यूड एज. देखिए बेसिकली क्या है, इन नॉर्थ इंडिया में हम अपने बेसिकली कजन से शादी नहीं करवा सकते हैं. सो द मोस्ट पार्ट ऑफ दिस रिलीजन एज मेंशन अर्लियर विलेज एक्सोगैमी इज प्रैक्टिसाइज्ड बाय मोस्ट ऑफ द कास्ट एक्सेप्टली इन द ब्राह्मण क्षत्रिय एंड वैश्य कास्ट. द रूल इज नोन एज दिल्ली हरियाणा एंड पंजाब एज द रूल ऑफ सेशन. बेसिकली इसको सेशन बोला जाता है. So the central India, which include Rajput, the Vindhyas, Gujarat, Maharashtra, Orissa, we find the general practices of caste exogamy. Hypergamy is most characterized of Rajput of these region, and village exogamy is also found in religion. Southern India comprise the caste स्टेट्स ऑफ कर्नाटका, जो साउथ वाले हैं उसमें कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एंड केरला आते हैं. सो द साउथ अ कास्ट इज डिवाइड इन टू नंबर ऑफ गोत्रास. कास्ट वहाँ पे साउथ की साइड जो कास्ट है वो नंबर ऑफ गोत्रास के अंदर डिवाइड किए जाते हैं. सो द फर्स्ट मैरिज क्रिएट ऑब्लिगेशन अबाउट गिविंग एंड रिसीविंग डॉटर्स. सिंस विद इन एक्सोगैमस क्लैंस स्मॉल endogamous circles are found to meet inter-family obligation, and a number of reciprocal allegiances are found in South India villages. So here is a circle. Here circle represent female marries a generation. Male line to descent. So next. और यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है कि उसमें है कैसी हेरिडिटी होती है. देखिए अब कास्टिज्म जो है हमारे पास ऑक्यूपेशन के अकॉर्डिंग भी डिफाइन किया जाता है. सो डैट वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, जैसे हमने और ऑलरेडी डिस्कस किया था. सो ऑल ओवर इंडिया टुडे वी फाइंड दैट कास्ट रिस्ट्रिक्शन आर नॉट एज मेट्रिकुलसली ऑब्जर्व एज दे आर सम डिकेड्स अगो. The hereditary association of caste within an occupation used to be a very striking feature of caste system. Srinivas says the occupational aspect of caste system would have broken down completely in context of growing population. जो हरारी चलती आ रही थी वो आज population के according कम होती जा रही है. So, a caste is considered to be high if its characteristics way of living is high. A caste को अच्छा माना जाता है if उनकी status बहुत ज़्यादा अच्छी है तो. By the term the way of life we mean whether its traditional occupation is ritual, pure or polluting. As we have already discussed, जैसा जिसको जितना occupation होगा, जितना अच्छा occupation था उसको समाज में उतनी अच्छी नज़र से देखा जाने लगा. So the tendency of land ownership by high caste serves to maintain and reinforce the existing caste hierarchy, as we have already discussed. Whenever with changing time, impact of colonial rule and
consequent introduction of Western education, the general association of higher caste with higher class has been disturbed. अब ये जो जनरल क्लास और जनरल क्लास के जो हायर कास्ट वाला लोग था आजकल वो डिस्टर्ब हो गया है क्योंकि हर कोई लोग आजकल पढ़ने लगा है. सो इन बंगाल एज आंध्रा बेलिटाइड रिपोर्ट्स द हिंदू पॉपुलेशन डू नॉट हैव खस्तरिया एंड वेश्यावर्णा. देयर वॉज अ लॉन्ग असोर्टमेंट ऑफ ग्रुप एट बॉटम नोन कलेक्टिवली एज चांदा डाला और एस्प्रिया हु वर टेक्निकली एक्सट्रोड टू फोर फोल्ड वर्ना स्कीमा. सो ट्रेडिशनल बंगाला में बता रखे हैं कि किस किस टाइप के लोग होते हैं, उड़ीसा के अंदर किस टाइप के लोग होते हैं, उनके जो विलेज होते हैं वहां पे कैसे होता है. सो सेंटर टू द कास्ट सिस्टम अ कास्ट पंचायत एंड लीडरशिप एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस हर किसी कास्ट के अकॉर्डिंग उनकी पंचायत और लीडरशिप होती है. द पावर स्ट्रक्चर आर हाईली फॉर्मलाइज्ड इन सर्टेन कास्ट ग्रुप एंड इनफॉर्मल इन अनदर. द पंचायत लिटरली मीन्स अ ग्रुप और काउंसिल ऑफ फाइव. इन अ विलेज इट रेफर्स अ ग्रुप ऑफ प्रेजिडेंट्स ओवर रिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट पनिशमेंट. देखिए पंचायत सिस्टम हर एक ग्रुप की अलग होती है. विलेज के अंदर बेसिकली पंचायत क्या होती है, जहाँ पे कुछ लोगों को नॉमिनेट करके चूज किया जाता है. सो रिलीजन कास्ट स्ट्रक्चर इन पार्ट अकाउंट फॉर द वेरिएशन इन देयर रिस्पेक्टिव पावर स्ट्रक्चर. इट इज इम्पोर्टेंट टू नो डैट क्वालिफाइज कास्ट फॉर रिलीजन डोमिसेंस. नेक्स्ट रिलीजियल वेरिएशंस डेट अकाउंट फॉर डोमिनेंट कास्ट कैन बी एक्सप्लेन्ड बाय द डिग्री टू विच अ सिंगल लार्ज लैंड होल्डिंग. इसको बेसिकली बताया जाता है कि आपकी कितनी आपके पास जमीन है, आपकी रेटिंग कैसी है और एग्जिस्टिंग डोमिनेंट कास्ट रिलीजन कौन सा है. सो अ रिलीजन डोमिनेशन ऑफ पावर. सो कवारे In her study, the Malabar caste has pointed out certain distinct features presented in religion. The order of dominance among castes parallel to order of caste rank. As we have already discussed, कि हर किसी को caste rank के according degree दी गई है. The degree to which a single hold, उनके according उनको बताया गया है कि आप कौन सी कास्ट से belong करते हैं, तो हायरार्की में उसको उतना ही ranking दी जाती है. जिसको जितनी ज़्यादा जमीन है उसको high power दी गई. So similar is written in this particular slides. Now question for all of you people. So my first question is, define the concept of caste in about four lines. Describe the relation between caste and kinship in about five lines. So today we will wind up our session here. Next we will discuss in our next class. Till then, happy learning, free learning.